हेलो फ्रेंड्स, आज कुछ हमारे घर से आज बेहतरीन नज़ारे दिखे हैं। आज देखिए, इंद्रधनुष आज हम लोगों के छत से दिख रहा है और मैंने सोचा कि आप लोगों को भी मैं दिखला दूं। देखिए, बहुत ही बेहतरीन नज़ारा है। ऐसा नज़ारा जल्दी देखने को नहीं मिलता है, मगर आज हम लोगों को देखने को मिल रहा है। इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को भी मैं इस नज़ारे का मज़ा लेने दूं और मुझे कमेंट में बताएं कि आज किस किस लोगों ने अपने यहाँ पे भी इंद्रधनुष देखा है। और भी इसी प्रकार के मज़ेदार नज़ारे को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।